हेलो, मैं आपका फार्मासिस्ट दोस्त हूँ। आज हम आस्थाकाइन DX सिरप के बारे में बात करने जा रहे हैं। अगर आप हमारे वीडियो और जानकारी को पसंद करते हैं, तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। इसका उपयोग कब किया जाता है? इसमें कौन सी दवाएं हैं? इसकी खुराक क्या है? इसके साइड इफेक्ट्स क्या हैं? समान ब्रांड क्या है? आस्थाकाइन DX का इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज में किया जाता है और आस्थाकाइन सिरप का उपयोग बलगम वाली खांसी में किया जाता है। आस्थाकाइन सिरप वीडियो के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सूखी गले की खांसी के सामान्य कारणों में अस्थमा शामिल है, धूम्रपान, गैस या वायरल गले का संक्रमण, अनुचित तरीके से भोजन और तरल निगलना। ऐसी खांसी की स्थिति में आस्थाकाइन DX का इस्तेमाल किया जाता है। यह नाक में जमाव या घुटन से भी राहत देता है। आस्थाकाइन DX मैनकाइंड फार्मा का उत्पाद है। यह शुगर फ्री है, इसलिए कोई भी डायबिटिक पेशेंट इसका सेवन कर सकता है। यह 60 मिलीलीटर और 100 मिलीलीटर पैक में उपलब्ध है। आप इसे अपने किसी भी नजदीकी मेडिकल स्टोर पर आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। इसमें कौन सी ड्रग्स हैं? यह फिनाइलेफ्रिन 5 मिलीग्राम प्रति 5 मिलीलीटर का संयोजन है, क्लोरफेनिरामाइन मेलेट 2 मिलीग्राम प्रति 5 मिलीलीटर और डेक्स्ट्रोमेथोर्फान हाइड्रोब्रोमाइड 15 मिलीग्राम 5 मिलीलीटर। 1. फिनाइलेफ्रिन का उपयोग जुकाम, एलर्जी और हे फीवर के कारण होने वाली नाक की परेशानी को दूर करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग साइनस की भीड़ और दबाव को दूर करने के लिए भी किया जाता है। फिनाइलेफ्रिन लक्षणों से राहत देगा, लेकिन लक्षणों के कारण का इलाज नहीं करेगा। 2. क्लोरफेनिरामाइन लाल आंख, खुजली और पानी वाली आंखों से राहत देता है। छींक आना, खुजली वाली नाक या गला और एलर्जी, हे फीवर और सामान्य सर्दी के कारण नाक बहना। क्लोरफेनिरामाइन सर्दी या एलर्जी के लक्षणों को नियंत्रित करने में मदद करता है, लेकिन लक्षणों के कारण का इलाज नहीं करेगा। इसलिए कभी-कभी डॉक्टर इसके साथ एंटीबायोटिक्स लिख देते हैं। 3. जुकाम या इन्फ्लुएंजा फ्लू के कारण खांसी को दूर करने के लिए डेक्स्ट्रोमेथोर्फन का उपयोग किया जाता है। आस्थाकाइन DX नाम में DX डेक्स्ट्रोमेथोर्फन के लिए है। इसका उपयोग पुरानी खांसी के लिए नहीं किया जाना चाहिए जो धूम्रपान, अस्थमा या वातस्फीति के साथ होती है, या जब खांसी के साथ बलगम या कफ फ्लेम की असामान्य रूप से बड़ी मात्रा होती है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फन एक स्टेरॉइड नहीं है और न ही एंटीहिस्टामाइन और न ही ओपिएट और न ही NSAID और न ही अल्कोहल है। यह एक डिकंजेस्टेंट है, लेकिन अनुशंसित खुराक से अधिक लेने पर इसका व्यसनी प्रभाव हो सकता है। क्लोरफेनिरामाइन डेक्स्ट्रोमेथोर्फन एक एंटीहिस्टामाइन और एक कफ सप्रेसेंट का संयोजन है। आस्थाकाइन DX सिरप की खुराक क्या है? 1 से 6 साल की उम्र के लिए यह 7 दिनों के लिए हर 4 से 6 घंटे में 2.5 मिली है। 6 से 13 वर्ष की आयु के लिए यह 7 दिनों के लिए हर 4 से 6 घंटे में 5 मिली है। 13 से 18 के लिए यह 7 दिनों के लिए हर 4 से 6 घंटे में 10 मिली है। वयस्कों के लिए यह 7 दिनों के लिए हर 4 से 6 घंटे में 10 मिली है। खुराक भी वजन के हिसाब से अलग अलग होती है। दुष्प्रभाव: ऐसा कोई साइड इफेक्ट नहीं है जिसके लिए चिकित्सा की आवश्यकता हो, और यदि ऐसा होता है तो यह दवा के साथ शरीर के समायोजन के साथ गायब हो जाएगा। लेकिन अगर इस तरह के प्रभाव दिखाई दे तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। सामान्य प्रभाव: उनींदापन, शुष्क मुंह, नाक और गला, जी मिचलाना, उल्टी, भूख में कमी, कब्ज, सर दर्द, कुछ इसी तरह के ब्रांड।